यदि आप चाहते हो कि आप जो मकान बना रहे हैं और उसकी दीवारों पर कभी क्रैक ना आए, तो उसके लिए जब 3 फीट का ब्रिक वर्क हो जाए तो उसके ऊपर एक डीपीसी की लेयर डलवाइए प्लस उसमें एक सरिया डलवाइए। उसके बाद 7 फीट की हाइट पर लेंटल बीम सारी दीवारों पर डलवाइए, क्योंकि लेंटल बीम जो लोड होता है वह कॉलम तक पहुंचाता है और उस ब्रिक या दीवार के ऊपर लोड आना कम हो जाता है। लास्ट में यदि आप 10 फीट की हाइट रख रहे हैं तो 9 इंच का बीम लास्ट पर होना चाहिए प्लस 6 इंच का लेंटर, तो आप देखेंगे कि आपका मकान एकदम मजबूत होगा और दीवार पर कभी भी क्रैक नहीं आएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।